हेलो एवरीवन, वेलकम इन माय न्यू चैनल। और आपका मैं बहुत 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 स्वागत कर रही हूँ मेरे इस चैनल पे। आई होप आप मुझे सपोर्ट करोगे और आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर देना। मेरे चैनल पे आप न्यू हैं तो बेल आइकन पर क्लिक जरूर करना और बेल आइकन पर क्लिक करने के बाद प्यारी सी एक कमेंट करना कि आपको कैसा लगा मेरा वीडियो। मैं हूँ ज्योति और आप देख रहे हो चैलेंज क्वीन। मैं आप सब लोगों को ऐसे ही चैलेंज यहाँ पे लाती रहती हूँ, तो प्लीज़ एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। और मैं बहुत अच्छे अच्छे वीडियो डालने वाली हूँ यहाँ पे। इसमें छोटा सा इंट्रो इसलिए दे रही हूँ क्योंकि ये मेरा फर्स्ट वीडियो है इस चैनल पे। और मेरा एक और चैनल है यूट्यूब पे, अगर आप चाहें तो उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, ज्योति शेखावत ब्लॉग के नेम से। और यहाँ पे मैंने ये चैनल इसलिए क्रिएट किया है क्योंकि न्यू न्यू चैलेंजेस मैं इस पे लाऊंगी और अलग से मैंने चैलेंज की कैटेगरी बनाई है। मेरे उस वाले चैनल पे काफ़ी सारी रिक्वेस्ट आती हैं चैलेंज की और मैंने उस पर काफ़ी सारे चैलेंज किए हुए हैं। तो काफ़ी लोग मुझे बोल रहे थे, तो मैंने सोचा चलो मैं एक अलग से चैनल बनाती हूँ जिसपे मैं सिर्फ और सिर्फ चैलेंज की वीडियो डालूंगी। तो मैं करने वाली हूँ ब्रप चैलेंज। और ब्रप चैलेंज बहुत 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 ज़्यादा मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही थी, तो इसीलिए मैं करूँगी 1 लीटर फैंटा से। तो चलिए स्टार्ट कर देती हूँ मैं विदाउट टाइम वेस्टिंग। मुझे है ना सोडा वगैरह से थोड़ी एलर्जी है, लेकिन मैं फिर भी आप सब लोगों के लिए ये चैलेंज करना चाहती हूँ। और प्लीज़ आप लोग मुझे ऐसे ही सपोर्ट करना जैसे उस वाले चैनल पे मुझे आप सब लोगों ने प्यार दिया है, सपोर्ट किया है, ऐसे ही मुझे इस वाले चैनल पे भी सपोर्ट करना। मुझे है ना सोडा वगैरह से वोमिट वगैरह भी हो जाती है, तो इसलिए मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ। बट आप सब लोगों की रिक्वेस्ट पे उस चैनल पे मुझे रिक्वेस्ट की थी, इसलिए मैंने यहाँ पे आपके लिए पर्सनली एक चैनल क्रिएट किया है। और प्लीज़ मुझे सपोर्ट ज़रूर करना यार सब लोग, सच में। और मैंने ये वाली इसलिए ट्राई की है क्योंकि मुझे है ना बहुत बहुत ज़्यादा मतलब इन चीज़ों से प्रॉब्लम होती है। अभी मैं इसके बाद ब्लैक वाली हार्ड ट्राई करूँगी।
बस इससे ज़्यादा मैं नहीं पी सकती। मुझे ना वो मिटाने लगती है फिर, और अभी ऐसा लग रहा है कि वो मिटा जाएगी। और आप देखो मेरे ना टीयर्स आ चुके हैं ऑलरेडी। ये है ना, करना इजी नहीं होता। लोगों को लगता है बैठ के बस सिर्फ रब लेना, इजी नहीं होता ये भी। जो लोग करते हैं उनको पता है। और मुझे आप कमेंट करके बताना कि आप कौन सा चैलेंज देखना चाहते हो, तो मैं वो चैलेंज आपके आगे लाने की कोशिश करूँगी। अगर मैं उसमें करने में मतलब कर पाऊँ, अगर कंफर्टेबल हूँ उसको करने में, तो प्लीज़ गाइज कमेंट जरूर करना, ताकि मुझे पता चल सके आप सब लोगों की क्या मतलब कैसा लगा मेरा वीडियो, और क्या न्यू जो है रिक्वेस्ट वो है। आई होप आपको बहुत पसंद आया होगा मेरा चैलेंज। और प्लीज़ गाइज आप अपना प्यार मुझ पे मतलब बनाए रखना, और अगर आप सपोर्ट करोगे तो मैं ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोज़ आपके आगे लाती रहूँगी। चलिए तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलती हूँ मैं किसी नेक्स्ट वीडियो या रिक्वेस्टेड वीडियो में। बाय बाय, लव यू।